दोस्तों, सर्दी खांसी बहुत ही दुखदाई होती है और ख़ास करके अगर सर्दी खांसी या गले का दर्द और कफ छोटे बच्चों को हो जाए तो बड़ी दिक्कत दे जाती है। हम अक्सर परेशान हो जाते हैं। छोटे बच्चों को तकलीफ़ यानी आप समझ लो पूरा घर परेशान, आपसे देखा नहीं जाएगा। तो क्या किया जाए दोस्तों? ऐसे में दोस्तों आप काली मिर्च, पीपल एवं सोंठ की बराबर मात्रा में मिला लें दोस्तों, लगभग 2-2 ग्राम, और इसको मधु के साथ या हनी के साथ उस बालक को 2 से 3 बार चटाएं दोस्तों। आप पाएंगे कि बच्चे की सर्दी खांसी जुकाम या गले का दर्द 1 से 2 दिन में उसको एकदम कंट्रोल हो जाएगा दोस्तों। अगर आपके पास हल्दी हो तो उसे भून लें, और भुनी हुई हल्दी को भी आप अगर मधु के साथ चटाते हैं तब भी उस बच्चे को लाभ मिलना स्वाभाविक है दोस्तों। आप इसे भी ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। आप वैसे लौंग को अगर आप हल्के मात्रा में पीस लें और उसको हल्का हल्का एकदम टिप के हिसाब से चटाने की कोशिश करें उसको, उससे भी लाभ मिलेगा। लेकिन वो थोड़ा तीखा होगा, शायद बालक लोग या बच्चे लोग पसंद ना करें, तो इसका आपको ध्यान देना है। मात्रा बढ़नी चाहिए, इसका आपको विशेष ध्यान देना है दोस्तों। और गर्म मालिश करें उसके छाती पे, बच्चे के छाती पे, उससे उसको लाभ मिलेगा दोस्तों। जब गर्माहट आएगी तो जो कफ है उससे उसको राहत मिलेगी दोस्तों। मालिश के लिए आप करू के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं, अर्थात राई के तेल का दोस्तों। वो गर्म होता है और उससे लाभ होता है दोस्तों। धन्यवाद। जय हिंद।